और चूंटी से लेकर जिबरी लाले ही सलाम तक तहत सरा से लेकर अर्श तक कुल कायनात के अपनी क़ुदरत से खालिक अल्लाह जल्ल शान हैं ये यकीन दिल में आ जाए और जिस तरह अल्लाह जल्ल शान अपनी कुदरत से खालिक हैं इसी तरह अल्लाह जल्ल शान अपनी क़ुदरत से इन तमाम चीज़ों के मालिक है और अल्लाह जशानु इन तमाम चीजों में जिस तरह तसर फरमाते हैं कर सकते हैं जिस तरह तसर फरमाना चाहे फरमा सकते हैं इज्जत के नक्शों में इंसान को जलील कर दे और जिल्लत के नक्शों में इंसान को इज्जत अता फरमा दे हिफाजत के नक्शों में इंसान को हलाक कर दे और हलाकत के नक्शों में इंसान की हिफाजत फरमा दे रोजी के असाब के बेुमार होने के बावजूद उसकी रोजी तंग कर दे कम कर दे और कोई भी रोजी के जाहिरी इस्बाब नहीं है अल्लाह ताला इसकी रोजी को बढ़ा दे अल्लाह जल्ल शानु इस पर कादिर है समझे कवि को जयीफ के जरिए से हलाक कर दे और जयीफ को कवि पर गालिब कर दे अल्लाह जल्द शानु इस पर कादिर है एक आदमी ने दूसरे कमजोर आदमी को उठाकर जमीन पर मारा उसके सीने पर बैठ गया और कहा कि परसों तो फलाने तुझको मेरे से छुडा लिया आज तुझको मेरे से कौन छुड़ाएगा? उस कमजोर आदमी ने नीचे से कहा आज तो अल्लाह ही मुझको आपसे छुड़ा सकते हैं, इस वक्त कोई और नहीं है उस बदबخت ने कहा आज अल्लाह भी तुझको मेरे से नहीं छुड़ा सकता अल्लाह ने उस कमजोर इंसान को समझ दी ताकत दी पीछे से टांगे उठाकर उसका हल्का बनाकर इसके गले में डाली टांगे और झटका मारकर वो मजबूत आदमी नीचे ये कमजोर उसके ऊपर और जिस हथियार से इसको कत्ल करना चाहता था इसने उस हथियार से उसको कत्ल कर अल्लाह अल्लाह जल्दान खालिक भी हैं मालिक भी हैं और अल्लाह जल्दान कायनात की हर छोटी बड़ी चीज में हर छोटे बड़े नक्शे में जिस तरह चाहते हैं तसर फरमाते हैं तो अल्ला ही अल्लाह ही के हाथ में सब कुछ है अल्लाह की कुदरत से हम मुता हों उसकी रुबूबियत से हम मुता हों अल्लाह ही से हमारी उम्मीदें वस्ता हों अल्लाह ही का डर और खौफ हमारे दिल में हो यह दिल का सुधार है अब्दुल्ला अबिन उमर रजी अल्लाह अल्लाह के रास्ते में थे सफर में थे ऊंट पर सवार थे देखा के आगे रास्ता बंद है वहां तशरीफ ले गए ऊंट से उतरे देखा के शेर ने रास्ता रोक रखा है तो इसने शेर को कान से पकड़ लिया उसको ऐंटा भी अगर अल्लाह ने तुझको किसी पर मुसलत फरमाया है तो अपना काम करो वरना क्यों लोगों को तंग करते हो जोर से तमाचा मारा शेर वहां से चला गया तो फरमाया के अल्लाह के रसूल ने सच फरमाया है अगर ये आदम का बेटा अल्लाह के सिवा से न डरे तो फिर अल्लाह शानु अपने गैर को उस पर मुसलत नहीं फरमाते और अगर ये आदम का बेटा अल्लाह के सिवा से उम्मीद वाबस्ता न रखे तो फिर अल्लाह शानु इसको अपने गैर का मोहताज नहीं बनाते तो दिल का सुधार ये है कि अला की जात और सिफात का यकीन अल्ला का तसर और अल्लाह जल्शानह से उम्मीदों की वाबस्तगी और अल्लाह जल्शानह का डर और खौफ जिसे तकवा कहते हैं हमारे दिल में पक्का और पुख्ता हो और दिल का सुधार ये है कि जिस हाल में जो अल्लाह का हुक्म है पूरा यकीन हो कि मैं अल्लाह के हर हुक्म को हुजूर हजूर अलैहि वसल्लम के तरीके के मुताबिक पूरा करूंगा ये अबीयत है और मुझसे बंदा बनकर रहने का अल्लाह की तरफ से मुतालबा है इसी में ही मेरी कामयाबी है दुनिया भर की चीजें दुनिया भर के नक्शे मेरे मिल, मेरी मिल्क में हो और मैं अल्लाह के अहकाम को हजूर के तरीके पर पूरा न करूं तो मुझे कामयाबी नहीं मिल सकती और मेरे हाथ में कुछ न हो लेकिन मैं हर हाल के हुक्म को हजूर पाक सलात व सलाम के तरीके के मुताबिक पूरा करने वाला हूँ इसी में मेरी कामयाबी है अल्लाह इसी से मुझे कामयाब फरमाएंगे तो ये दिल का सुधार है लिहाजा इंसान पर मेहनत करके उसके दिल पर मेहनत करके दिल के अंदर से गलत यकीन को निकाला जाए दिल के अंदर से गलत जज्बात को निकाले जाए दिल के अंदर से गफलत को निकाला जाए और मेहनत करके दिल के अंदर सही यकीन को भर दिया जाए दिल के अंदर सही जज्बात और दिल के अंदर सही सोच को भर दिया जाए तो फिर इस इंसान को कोई अल्लाह के अहकाम पर चलने से रोकेगा भी तो रोक नहीं सके